ಶುಂಕಗಳು ನಿಮ್ಮ ಪರೀಕ್ಷೆಗಳಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾವೆ ಇನ್ನು ಮುಂದಿನ ಎಲ್ಲಾ ವಿಷಯಗಳಲ್ಲಿ ಇದೇ ಥರದ ವಿಡಿಯೋಗಳನ್ನು ಹಾಕ್ತೀವಿ ಜಯ ಮಾಡಿ ಅನ್ನು ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಲೈಕ್ ಶೇರ್ ಮಾಡೋದನ್ನ ಮಾತ್ರ ಮರಿಬೇಡ್ರಿ ಅನುರೂಪತದಲ್ಲಿ ಮಕಾನ್ ಕಿ ಛತ್ ಮಚ್ಲಿ ಕಿ ಪೀಠ ಜೈಸಿ ಮಖಾನ್ ಕೆ ಸ್ತಂಭ್ ಕೆ ಪೈರ್ ಜೈಸಿ ಹಾತಿ ಜಂಗ್ಲಿ ಜಾನ್ವರ್ ಬೈಸ್ ಫಾಲ್ತು ಜಾನ್ವರ್ ಮಚ್ಲಿ ಸಾಂಪ್ ರಿಂಗ್ನಾ ಹಾತಿ ಸೂಂಡ್ ಆಮೇಲೆ ಬೈಸ್ ಸಿಂಗ್ ಅದು ಕೂಡ ಸ್ವಲ್ಪ ನೆನಪಿಟ್ಕೊಡ್ರಿ ಇನ್ನ सिंगापुर आदिवासी कहाँ रहते थे सिंगापुर आदिवासी पूर्वोत्तर भारत में रहते थे सबसे पहले आदमी को मकान बनाना किसने सिखाया पशुओं ने सिखाया मकान के बारे में पूछताछ करने के लिए दोनों दोस्त कहाँ चल पड़े जंगल की ओर चल पड़े दोस्तों की मुलाकात सबसे पहले किससे हुई हाथी से हुई दोस्तों ने क्या तय किया दोस्तों ने जंगल में मकान बनाने का तय किया मुंदिना प्रश्न लालिम और लालीदाम जंगल की ओर क्यों चल पड़े इले लालिम और किंचा लाली दाम दोनों दोस्तों तय किया कि मकान बनाएंगे फिर मुश्किल होती कि वे मकान कैसे बनाया जाता है न पता था इसलिए वह पशुओं से पूछताछ करने के लिए दोनों दोस्त जंगल की ओर चल पड़े इन दोस्तों ने किन किन जानवरों से मुलाकात की हाथी सांप भैंस मछली इन बैंस ने बैंस के पंजे से दोस्तों को क्या जानकारी मिली बैस का बैसा मर गया था बैसे का मांस दूसरे मांस खा गया था खाली पंजर पड़ा था बैस उसी के पास खड़ी दुखी मना रही थी बैस ने दोनों दोस्तों को अपने बैसे का पंजर दिखाया बोली जैसे इस पंजर के चार पैरों पर हड्डियाँ पड़ी है उसी तरह चार मोटे गोले जमीन में गाड़कर उन पर पतली और लंबी लकड़ों से छप्पर का पंजर बना लो इन मछली ने दोनों दोस्तों को क्या जवाब दिया मछली ने कहा आप लोग जरा मेरी पीठ की पट्टिया ध्यान से देख लो फिर पेड़ों से बहुत सी पत्तियां तोड़ लो इन पत्तियों को छप्पर पर उसी तरह जमा दो जैसी मेरी पीठ पर पट्टिया है समय की पचंद आलस धन नर्दन, दिया लिया जीवन मरण खोना पाना इन आशियाराम शरणगुप्त के अनुसार समय किसका दिया हुआ अनुपम धन है यश का यानी भगवान का कवि किस पर विश्वास रखने को कहते हैं आत्मा पर बहाने बनाने का प्रमुख कारण क्या है मनुष्य के लिए सुख की प्राप्ति कब संभव मनुष्य के लिए सुख की प्राप्ति तब संभव है जब वह समय का सदुपयोग करता है काम के समय में बहाने करके नहीं टालना चाहिए समय का नष्ट ना करके समय पर जो काम करना है उसे मन लगाकर करना है ऐसे मनुष्य के जीवन में सुख की प्राप्ति संभव है इन प्रति सारी समय का सदुपयोग अथवा समय का महत्व अथवा समय का पहचान पद्धत सारांश नोटी एक पल को भी व्यर्थ नहीं जाना देना चाहिए एक एक पल से ही जीवन बनता है इसलिए काम को कोई भी उसे बिना किसी बहाने बनाए उसी समय पर पूरा मन लगाकर करना चाहिए आलस्य त्याग कर समय को अमूल्य धन मानकर कार्य करने से जीवन सफल होता है हमें काम करने का जो अवसर प्राप्त होता है उसे व्यर्थ जाने नहीं देना चाहिए इन रोबोट पाठक के बर्ती नहीं शेर को टहलाना रोबोनील झबरू को घुमाना रोबोदीप, मुखिया धीरज सक्सेना सेवक साधोराम, सक्सेना परिवार का रोबोट रोबोनील शर्मा परिवार का रोबोट रोबोदीप, मेरा बचपन आत्मकथा रोबोट कहानी इन एक रोबोट वैक्यूम क्लीनर से क्या साफ कर रहा था अंत के सो दफ्तर के पर्श को नो रोबोनिल की मुलाकात किससे हुई अमिले रोबोदीप से हुई, रोबो से हुई। रोबो और रोबोदीप किससे मिलने गए से मिलने गए, गए? वैज्ञानिक लेखक का नाम क्या था आइजक आयिमो था इन धीरज सक्सेना को बुद्धिमान रोबोट की जरूरत क्यों थी अंत कहता रहे सो नाती पोतों का होमवर्क कराने वर्ड प्रोसेसर पर काम संभालने के लिए धीरज सक्सेना को बुद्धिमान रोबोट की जरूरत थी इन रोबोनिल ने रोबोजीत को क्या समझाने की कोशिश की कोई रोबोट किसी इंसान के नुकसान के कारण बने साथ साथ मानवीय नज़रे से भी यह गलत है कि हमारे कारण किसी भी इंसान की नौकरी को खतरा पहुँचे इस बात को समझाने की कोशिश की न महिला की साहस गाथा तेंजिंग नोर्गे देवरेस्ट पर चढ़ने वाला प्रथम पुरुष जुनके ताबी यवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला काला नाग पर्वत गंगोत्री ग्लेशियर कर्नल खुल्लर मेजर कुमार अंतकंतु इतु इन बचेंद्री पाल को कौन सा गौरव प्राप्त हुआ है अंत बचेंद्री पाल एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला है कर्नल ने बधाई देते हुए पराते समय बचेंद्री के साथ कौन थे अंत केंगदे अंत कंत उत्तर इन्हें बिचेंद्र पाल के परिवार के परिचय दीजिए अंत के बचेंद्री का जन्म एक साधारण भारतीय परिवार में हुआ था पिता किशन पाल सि और माता हंसा देवी नेगी और पांच संतानों में बचेंद्री तीसरी संतान संतानती अतक बरद्रे उतर निम्बू कंप्लीट इन इना बचेंद्री का बचपन कैसे बीता अंत प्रश्नू क्या बरबू सो बचेंद्री का बचपन संघर्ष था उसे रोज पाँच किलोमीटर पैदल चलकर स्कूल जाना पड़ता था सिलाई का काम सीखा और सिलाई करके पढ़ाई का खर्च जुटाया इस तरह संस्कृत में एम ए और बी तक की शिक्षा पूरी की अंत बरद्रे साकु इन यवरेस्ट की चोटी पर पहुंचकर बिचेंद्री ने क्या कियागर किया, माते, माते का ताज को चुंबन किया बाद में हनुमान चालीस और दुर्गा माँ की आरती की इन्हें बचेंद्री ने पहाड़ पर चढ़ने की तैयारी किस प्रकार की अंतर बरबोदू बचेंद्री ने पहाड़ पर चढ़ने के लिए दो दल बनाए गए सुबह हल्का नाश्ता करने के बाद पाँच बजकर तीस मिनट को तंबू से निकल पड़े के साथ बगेरे रस्ती के चढ़ाई की वहाँ जमी हुई बर्फ काटने के लिए फाउडे का इस्तेमाल किया कभी ना नायलन रस्ती के सहारे चढ़ाई की ऑक्सीजन की आपूर्ति रेगुलेटर पर चढ़ाकर कठिन चढ़ाई आसान बनाई इन प्रस्तुत पाठ का संदेश के इली बच्चे साहस गुण दृढ़ निश्चय अथक परिश्रम ಮುಸಿಬತಾ ಸಾಮನಾ ಇತ್ಯಾದಿ ಆದರ್ಶ ಗುಣ ಸಿಕ್ತೇ ಮಹಿಳಾ ಸಾಹಸ ಪ್ರದರ್ಶನ್ ಮೇ ಪುರುಷೋಸೆ ಕುಮ್ ನೆ ಅವ್ರ ಮೆಹನತ್ ಕ ಫಲ್ ಮೀಟಾ ಹೋತಾ ಅಚ್ಚಾ ಹೋತಾ ಅಂತಕ್ಕದನ್ನ ನೀವು ಈ ಪಾಠದಿಂದ ತಿಳ್ಕೊಳ್ತೀರಿ ಇನ್ನ ಮುಂದಿನ ಪ್ರಶ್ನೆಗೆ ಬರ್ತೀನಿ ಸೂರಶಾಂತ್ ಪದದಲ್ಲಿರ್ತಕ್ಕಂತ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳು ಇಲ್ಲಿ ಅನುರೂಪತೆ ಯಾವ್ ಬರ್ತಾವಪ್ಪ ಅಂದ್ರ ಬಾಲಕೃಷ್ಣ ಕರಂಗ ಕಾಲ ನಂದ್ ಅವ್ರ ಯಶೋಧಕ ರಂಗ ಘೋರ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಇತ್ತು ಇನ್ನ ಭೋಲ ಭಾಲಾ ಬಾಲಕೃಷ್ಣದ चुगलखोर ಅಂತಕಂತದು ಯಾರಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಬಲರಾಮ ಅಂತಕಂತದು ಇತ್ತು ಇನ್ನ ಕೃಷ್ಣကို चिಡಾಣేವala ಬಲರಾಮ ಅದರ चुಟಕಿ دے دےಕ ಹಸನೆವale ग्वालमित्र ಅಂತ ಬೆರಿಬೇಕು ಇನ್ನ ಮುಂದಿನ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬಾಲಕೃಷ್ಣ ಕಾರಂಗ कैसा था काला था कृष्ण की शिकायत किसके प्रति है बलराम के प्रति है यशोदा और नंदคารಂಗ कैसा था गोरा था चुटकी दे देकर हंसने वाले कौन थे ग्वालमित्र थे यशोदा किसकी कदम कसम खाती है यशोदा गोदन की कसम खाती साको है प्रश्न बलराम कृष्ण के माता पिता के बारे में क्या कहता है बलराम कृष्ण के माता पिता के बारे में कहता है कि तुम्हें यशोदा माँ ने जन्म नहीं दिया है बल्कि मोल लिया है बलराम मुझसे बार बार पूछता है कि तुम्हारे माता पिता कौन है वह यह भी कहता है कि नंद और यशोदा तो गोरे है लेकिन तुम्हारा शरीर क्यों काला है इन कृष्ण अपनी माता यशोदा के प्रति क्यों नाराज है माँ तुमने केवल मुझे ही मारना सीखा है भाई बलराम पर कभी गुस्सा नहीं करती इस कारण कृष्ण अपनी माता से नाराज है इना यशोदा कृष्ण के क्रोध को कैसे शांत करती है अंत अनुकुड़ा के दो हे कृष्ण सुनो बलराम जन्म से ही चुगल कोर है मैं गोधन की कसम खाकर कहती हूँ मैं ही तेरी माता हूँ तू ही मेरा पुत्र है इना बालकृष्ण अपनी माता से क्या क्या शिकायतें करता है बालकृष्ण अपनी माता से यह शिकायत करते कि मुझे भैया बहुत चिढ़ाता है और मुझे कहता है कि तुझे मोल लिया है तुझे माँ यशोदा ने जन्म नहीं दिया है और यह भी पूछता है कि तुम्हारा शरीर का रिंग क्यों काला है नंद और यशोदा तो गोरे है इन कर्नाटक संपदा पाठ दल बरतक अनुरूप गोमटेश्वर की प्रतिमा श्रवण बेगोड़ गुंबज विजयपुर कावेरी नदी जोग जलप्रपात कर्नाटक चंदन कागर बेंगलूरु सिलिकॉन सिटी बेलूरू शिल्प कला गोलगुंबज वास्तुकला इन पश्चिमी घाट किसे कहते हैं दक्षिण से उत्तर की छोर तक फैली लंबी पर्वतमालाओं को पश्चिमी घाट कहते हैं कर्नाटक में कौन कौन से जलप्रपात है जोग अब्बी कोका का समुद्र श्रवण बेलगोला की गोमटेश्वर की ऊंचाई कितनी है सत्तावन फीट फिफ्टी सेवन इन्हें टू मार्क्स क्वेश्चन अली। कर्नाटक के प्रमुख नदी और जलप्रपात नदी कावेरी कृष्णा तुंगभद्रा जलप्रपात जोग अब्बी कोका का, का शिवन समुद्र बांध और जलाशय के क्या उपयोग है नदियों पर बांध बनने से हजारों एकड़ जमीन सिंची जा सकती है जलाशयों से बिजली यानी ऊर्जा का उत्पादन भी कर सकते हैं कर्नाटक के प्रमुख राजवंश गंगा कदंब राष्ट्रकूट चालुक्य होना कर्नाटक दो प्राकृतिक सौंदर्य अंतरू नाक मार्स के कहते हैं ऐन बरती है कर्नाटक की प्राकृतिक सौंदर्य नयन मनोहर है पश्चिम में विशाल अरबी समुद्र लहराता है इसी प्रांत में दक्षिण से उत्तर की छोर तक फैली लंबी पर्वतमालाओं को पश्चिमी घाट कहते हैं इन्हीं घाटों के कुछ भागों को सहयाद्री कहते हैं दक्षिण में नीलगिरी की पर्वतमाला है शोभा है और कर्नाटक में चंदन के पेड़ विपुल मात्रा है चंदन का आगार कहते हैं अधिक बरीबू लोहा इस्पात सोना यहाँ आदि मिलते हैं अंत बरद्रे मार्स को इन्ह कर्नाटक की शिल्प कला का परिचय अथवा वास्तुकला कहूँ आवग कर्नाटक की शिल्पकला अनोखी है बादामी अट्टुक में जो मंदिर है उनकी शिल्पकला और वास्तुकला अद्भुत है तथा सोमनाथपुर के मंदिरों की मूर्तियाँ सजीव लगती है यह मूर्तियां हमें रामायण महाभारत तथा पुरानों की कहानियां सुनाती है श्रवण बेलगोला की सत्तावन फुट गुमटेश्वर की प्रतिमा दुनिया को त्याग और शांति का संदेश दे रही है विजयपुरा के गोलगुम्बस मैसूर का राजमहल प्राचीन सेंट फिलोमिना चर्च आदि स्थान आकर्षणीय है ಆಮೇಲೆ ಇಲ್ಲಿಂದ ಭಾಳಷ್ಟು ನಿಮ್ಗೆ ಏನು ಮಾಡ್ತಾರಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಅನುವಾದ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅದನ್ನು ಕೂಡ ನೋಡ್ಕೊಡ್ರಿ ಸೊ ಇದು ಒಂದು ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಅದ ಪಾಸ್ ಮಾಡಿ ನೋಡ್ಕೊಡ್ರಿ ಸೆಕೆಂಡ್ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಕನ್ನಡ ಭಾಷಾ ಬೋಲಿ ಜಾತಿ ಇದು ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಅದ ಇದನ್ನು ಕೂಡ ನೋಡ್ಬೋದು ಇನ್ನು ಬಾಲಶಕ್ತಿಗೆ ಹೋಗಣ ಹಮೆ ಕಿಸ್ ಉಮ್ರ ಮೇಲೆ ಅಚ್ಚಿ ಆದತೆ ಡಾಲನಿ ಹೇ ಬಾರ ಸಾಲ ಕಿ ಕಮ ಉಮ್ರ ಮೇ ಬೋಕಿ ತಾರಿಫ ಕಿಸ್ನಿ ಕೀ ಕಲೆಕ್ಟರ್ ಸಾಹನೆ ರಾಮೂನೇ ಕಿಸ ವಿಷಯ ಕಾ ಗ್ರಹ ಕಾರ್ಯ ನೀ ಗಣಿತ ಕಾ ಇನ್ನು ಗಾಂಕೆ ಸಫಾಯಕೆ ಬಾಲಕ ಕ್ಯಾ ಕಾಮ ನೋಡಿ रोज एक घंटा गांव की सफाई में लगते हैं गड्ढे को मिट्टी से ढांपते हैं कूड़ा डालने के लिए निश्चित जगह निश्चित जगह बनाते हैं गांव के चारों तरफ पेड़ पौधे लगाते हैं गांव को आदर्श गांव कैसे बनाया जा सकता है बच्चों को जो जाने की प्रेरणा और व्यवस्था करना गाँव को साफ सुथरा करना गाँव को हरा भरा रखना और यस गाँव के जो गड्ढे हैं उन्हें मिट्टियों से डांपना इन कलेक्टर साहब ने बच्चों की तारीफ कैसे की साफ सुथरा देकर मुझे हार्दिक प्रसन्नता हुई है गाँव को एक नया जीवन प्रदान किया गया है इन बच्चों की जितनी बढ़ाई की इतनी भी कम है इन सब मिलकर गाँव को स्वच्छ वातावरण दिया है बाल शक्ति के कारण गांव एक आदर्श गांव बन गया है अंत साको ಇನ್ನು ಕೋಶಿಶ್ ಕರ್ನೆ ವಾಲೋಕಿ ಹಾರನಿ ಓದಿಯೊಳಗೆ ಈ ನಾಲ್ಕು ಸಾಲ ಬರ್ತಾವ ಅದನ್ನು ಕಂಠಪಾಠ ಮಾಡಿಕೊಡ್ರಿ ಅಸಫಲತ ಏಕ ಚುನೌತಿ ಚುನೌತಿಯೇ ಇಸೆ ಸ್ವೀಕಾರಕರು ಕ್ಯಾಕಮಿ ರಾಗೈ ದೇಕೋ ಅವ್ರು ಸುಧಾರ್ಕರು ಜಪ್ತಕ್ ನ ಸಫಲು ನೀಂದ್ ಚೈನ್ಕೋ ತ್ಯಾಗೋತುಮ್ ಸಂಘರ್ಷ ಕಾ ಮೈದಾನ ಚೊಡಕರು ಮತ್ತು ಭಾಗೋತುಮ್ ಅನ್ನೋದು ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಅದ ಇನ್ನು ಶನಿ ಸಬ್ಸೆ ಸುಂದರ ಗ್ರಹದಲ್ಲಿ ಟೂ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಕ್ವಶನ್ಸ್ಗಳು ಸೊ ಭಾಳ ಸರ ಶನಿಕಾ ನಿರ್ಮಾಣ ಕಿಸ್ ಪ್ರಕಾರ ಹೊ ಇದೇ ಕೇಳ್ತಾರೆ शनि का निर्माण हाइड्रोजन हीलियम मीथेन और एमोनियम गैसों से हुआ है इन्हें शनि को सौरमंडल का सबसे सुंदर ग्रह अथवा सबसे खूबसूरत ग्रह क्यों कहा जाता है अन्य दो प्रश्न है शनि को यदि दूरबीन से देखा जाए तो इस ग्रह के चारों ओर वलय दिखाई देते हैं प्रकृति ने शनि ग्रह के गले में खूबसूरत हार डाल दिए हैं शनि के इन वलय या कंकनों के कारण शनि को सौरमंडल का सबसे सुंदर ग्रह कहा जाता है इन शनि को अत्यंत टंडा ग्रह क्यों कहा जाता है थोड़ा कर के बोधो ग्रह सूर्य से पृथ्वी से करीब दस गुना अधिक दूर है बहुत कम सूर्यताप उस ग्रह तक पहुंचता है इसलिए शनि के वायुमंडल का तापमान शून्य के नीचे 150 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास है इसलिए शनि को अत्यंत टण्डा ग्रह कहा जाता है इन टाइटन बग्घेनुड़ा केल बोधो शनि का सबसे बड़ा चंद्र टाइटन है यह सौर मंडल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण और दिलचस्प उपग्रह है इसका व्यास पाँच किलोमीटर है शनि की सतह पर अंतरिक्ष यानों को उतरना तो संभव नहीं है लेकिन टाइटन पर अंतरिक्षयान कर सकते हैं इध इंपॉर्टेंट अदाद अनुवाद नोड को सत्य की महिमा सत्य क्या होता है कहता सत्य बहुत भोला भाला सीधा साधा है जो कुछ भी अपनी आंखों से देखा बिना बिना नमक मिर्च लगाए बोलना ही सत्य कहलाता है सत्य दृष्टि का प्रतिबिंब है ज्ञान की प्रतिलिपि है आत्मा की वाणी है इन्हें शास्त्र में सत्य बोलने का तरीका अनुकूड़ा क्यों बहुत हो सत्यम ब्रुआयात प्रियम ब्रुआत न ब्रुयात सत्यम प्रियम अर्थात सच बोलो जो दूसरों को प्रिय लगे अप्रिय सच मत बोलो इन्हें महात्मा गांधी जी सत्य के बारे में कथन अदो कूड़ा इंपॉर्टेंट अद सत्य एक विशाल वृक्ष है उसका जितना आदर किया जाता है उतने ही फल उसमें लगते है उसका अंत नहीं होता हमें नेक्स्ट नागरिक के कर्ते हुए वाला प्रत्युभ्रेता अंत दो सो मीना मैडम ने अंत में क्या कहा सो लास्ट खबर ये पंद्रह आज के बच्चे कल के नागरिक है विद्यार्थियों आज से नहीं अब से ही इन कर्तव्यों का पालन करना शुरू करो इससे आपका हित तो होगा ही देश का कल्याण भी होगा इन नागरिक कर यादादर मूर कर्तव्य बदले को दो एक नागरिक की हैसियत से राष्ट्रध्वज राष्ट्र गाना राष्ट्र त्योहार का आदर करना प्रकृति हमारी माता है इसलिए प्राकृतिक संसाधन का उपयोग नहीं करना है पर्यावरण को स्वच्छ रखना समस्त देशवासियों के प्रति भाईचारा का ಭಾವರತ್ನ ಆಮೇಲೆ ಪಂದ್ರ ದಿವಸೀಯ ಕಾರ್ಯ ಶಿಬಿರ ಆಯೋಜನೆ ಕೋನ್ ಕೋನ್ಸೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಆಯೋಜಿತ ಕೀತೆ ಕೇಳ್ಬೋದು ಕವಿತಾ ವಾಚನ ಕವಿತಾ ರಚನಾ ನಾಟಕ ಪ್ರದರ್ಶನ ಸಂಭಾಷಣ ಕೌಶಲ್ ಟೆರಾ ಕಾಟ್ಸೆ ಗುಡಿಯ ಬನಾನ ಇನ್ನು ವಿಲೋಮ ಶಬ್ದಗಳನ್ನು ಮತ್ತು ವಚನಗಳನ್ನು ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಸೊ ಅದನ್ನು ಕೂಡ ತಾವುಗಳು ನೋಡ್ಕೊಡ್ರಿ ಯಾವ ಶಬ್ದದ ವಿಲೋಮ ಶಬ್ದ ಇದೆ ಯಾವುದ್ರದು ಏಕವಚನ ಬಹುವಚನ ಇದೆ ಅನ್ನೋದನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ನೀವು ಪಾಸ್ ಮಾಡಿ ಅದನ್ನು ಕೂಡ ಬರ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿಂದ ನೀವು ಅಂಕಗಳನ್ನು ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಪ್ಪ ಅಂದರೆ ಪಡ್ಕೊಳ್ತೀರಿ ಇವೇ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳು ಪರೀಕ್ಷೆಗಳಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾವೆ ಇನ್ನು ಲಿಂಗ ಇದ್ದಾವೆ ಪ್ರೇರಣಾರ್ಥಕ ಕ್ರಿಯಾರೂಪ ಸೊ ಪ್ರೇರಣಾರ್ಥಕ ಕ್ರಿಯಾರೂಪದಲ್ಲಿ ಆನ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಪ್ರತಿ ಇರ್ತದೆ ಇಲ್ಲಿನೂ ಕೂಡ ಆಲ್ರೆಡಿ ನಾನು ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ ಸೊ ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಉದಾಹರಣೆಗಳನ್ನು ಇಲ್ಲಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀವಿ ಅದನ್ನು ಸ್ವಲ್ಪ ಪಾಸ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ನೋಡ್ಕೊಡ್ರಿ ಇನ್ನು ಕಾರಕಗಳಂತಲೂ ಕೂಡ ನೀವು ಪುಸ್ತಕದಲ್ಲಿ ನೋಡಬೇಕು ಆ ವಾಕ್ಯಗಳು ವಿರಾಮ ವಿರಾಮ್ ಒಳಗಡೆ ಪೂರ್ಣ ವಿರಾಮ ಭಾವಸೂಚಕ ಪ್ರಶ್ನ ವಾಕ್ಯಗಳು ಕೇಳ್ತಾರೆ ಸಂಧಿಗಳದು ಚಾರ್ಟ್ ಇದೆ ಸ್ಕ್ರೀನ್ಶಾಟ್ ತೊಗೊಳ್ರಿ ಸಂಧಿಯ ಉದಾಹರಣೆಗಳು ಗುಣಸಂಧಿಯ ಉದಾಹರಣೆ ವೃದ್ಧಿ ಎನ್ ಅಯಾದಿ ವ್ಯಂಜನ ವಿಸರ್ಗ ಇದು ಮೋಸ್ಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಚಾರ್ಟ್ ಇತ್ತು ಇನ್ನು ಸಮಾಸದ್ದು ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಅದಾವ ಯಾವೆಲ್ಲ ಶಬ್ದಗಳು ಯಾವ ಸಮಾಸಕ್ಕೆ ಉದಾಹರಣೆಗಳು ಇಲ್ಲಿಂದ ಕ್ವಶನ್ಸ್ಗಳು ನಿಮಗೆ ಬರ್ತಾವೆ ಸೊ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಇಂದು ಎಸ್ ಅನುವಾದದಲ್ಲಿ ನೋಡ್ಕೊಡ್ರಿ ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಕನ್ನಡ ಭಾಷಾ ಬೋಲಿ ಜಾತಿ ಇದು ಒಂದಾಗಿರ್ಬೋದು ಕರ್ನಾಟಕ ಮೇ ಚಂದನ್ ಕೆ ಪೇಡ್ ವಿಪುಲ್ ಮಾತ್ರವೇ ಮೇ ಹೇ ಇದು ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಅದ ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯಕ್ಕೆ ಶಿಲ್ಪಕಲಾ ಅನೋಕಿ ಹೇ ಅವರು ಬಸವಂತ ನೋಟ್ ಲೇಖರ್ ಬಾಜಾರ್ಕಿ ಅವರು ಭಾಗ್ತಾ ಹೇ ಅದು ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಅನುವಾದಗಳೇ ಇತ್ತು ಇಷ್ಟು ನೋಡಿದರೆ ಇಲ್ಲಿಂದನೇ ನಿಮಗೆ ಬರ್ತಾವೆ ಜಸ್ಟ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಪಾಸ್ ಮಾಡ್ರಿ ಮತ್ತು ಲಾಸ್ಟ್ವರೆಗೂ ನೋಡಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಪಡ್ರಿ ಇನ್ನು ಅಪಟ್ಟಿತ ಗೆದ್ದ ವರ್ಷ ಹೊಟ್ಟೆ ಬಿಟ್ಟು ಬರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ಬೇಡ್ರಿ ಕೆಳಗಡೆ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳಿಗೆ ಸೊ ಮೇಲೆ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಫುಲ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಕೀ ವರ್ಡ್ಸ್ಗಳನ್ನು ಹುಡುಕಿ ಕಂಪ್ಲೀಟಾಗಿ ಬರೆದು ನಿಮಗೆ ಅಂಕಗಳನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಇದು ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಇತ್ತು ಇನ್ನು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ನಾನು ಬರ್ತೀನಿ ನಿಬಂಧಕ್ಕೆ ಜನಸಂಖ್ಯಾ ಸಮಸ್ಯೆ ಪರ್ಫೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ರಿ ಸೊ ಫಸ್ಟ್ ಪ್ರಸ್ತಾವನೆ ಬರೀಬೇಕು ವೃದ್ಧಿಗೆ ಕಾರಣಗಳನ್ನು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ ಅದನ್ನು ಕೂಡ ನೋಡಿಕೊಡ್ರಿ ಆಮೇಲೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಪರಿಣಾಮಗಳಿದಾವೆ ಇದು ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಲಾಸ್ಟ್ ಉಪಚಾರದ ಅಂದರೆ ನಿಯಂತ್ರಣಕ್ಕೆ ಉಪಕ್ರಮ ಅಂತಾರೆ ಆಮೇಲೆ ಉಪ ಸಂಹಾರ ಇದು ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಒಂದು ಪೇಜ್ ಬರೆದ್ರೂ ಕೂಡ ಸಾಕು ಸ್ವಚ್ಛ ಭಾರತ್ ಅಭಿಯಾನ ನೋಡ್ಕೊಳ್ರಿ ಐತಿ ಆಮೇಲೆ ಅದರ ಜರೂರತ್ ಏನೇನು ಕೇಳಿದ್ದಾರೆ ಅದನ್ನು ಕೂಡ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೀನಿ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಹತ್ರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಉದ್ದೇಶ ಆಶಯಗಳು ಲಾಸ್ಟ್ ಇರೋದು ಉಪ ಸಂಹಾರ ಒಟ್ಟೆ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಕ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಬಿಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗಬೇಡಿ ಪಾಠದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲವನ್ನೂ ಕೂಡ ಬರೆದ್ರೆ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಕ್ರಾಂತಿಯ ಲಾಭ ಹಾನಿಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ನಿಬಂಧ ಆಗ್ತದೆ ಇದು ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಇತ್ತು ಅರ್ಥ ಇದೆ ಮಹತ್ವ ಇದೆ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ನ ಲಾಭಗಳು ಇಂಟರ್ನೆಟ್ನ ಹಾನಿ ಲಾಸ್ಟ್ ಉಪಸಂಹಾರ ಬರೆದ್ರೆ ನಾಲ್ಕು ಮಾರ್ಸ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಓಕೆನಾ ಇನ್ನು ನಾವು ಹೋಗ್ತೀನಿ ನಿಮ್ಮ ಲಾಸ್ಟ್ ಒಂದು ಪತ್ರಕ್ಕೆ ಅದು ಯಾವುದಪ್ಪ ಅಂದರೆ ಚುಟ್ಟಿ ಪತ್ರ ಫೈವ್ ಮಾರ್ಸ್ ಅದ ಸೊ ಅದನ್ನು ತಾವು ಹೀಗೆ ಬರೀಬೇಕು ಫಸ್ಟ್ ಡೇಟ್ ಬರೀರಿ ಪ್ರೇಕ್ಷಕ ಅದ ಸೇವಾಮೆ ಆಧರಣೀಯ ಮಹೋದಯ ಬರಿಬೇಕು ವಿಷಯ ಬರಿಬೇಕು ಪತ್ರದ ಮುಖ್ಯ ಭಾಗ ಎಷ್ಟು ದಿನ ಸುಟ್ಟಿ ಕಾರಣಗಳನ್ನು ಬರೀಬೇಕು ಲಾಸ್ಟ್ ಧನ್ಯವಾದ ಸಹಿತ ಬರದ